अच्छा पप्पू बेटा बता, सबसे तेज कौन सा पक्षी उड़ता है? सर हाथी। नालायक तेरा बाप क्या करता है? सर दाऊद के गैंग में शूटर है। शाबाश, लिखो बच्चों हाथी। जिसको सुनाई नहीं देता है उसको क्या कहेंगे? कुछ भी कह दो साले को, कौन सा सुनाई देता है? एक तरफ पैसा और दूसरी तरफ अक्ल हो तो तुम क्या चुनोगे? पैसा। गलत, मैं अक्ल चुनता। आप सही कह रहे हो सर, जिसके पास जिस चीज की कमी होती है वो वही तो चुनता है। अच्छा बेटा 1 से 10 तक गिनती सुनाओ। 1 2 3 4 5 7 8 9 10। 6 कहाँ है? जी वो तो मर गया। मर गया? वो कैसे? सर आज सुबह टीवी पर न्यूज में बता रहे थे कि स्वाइन फ्लू में 6 की मौत हो गई। अच्छा पप्पू अब ABC सुनाओ। ABC। और सुनाओ। और सब बढ़िया, आप सुनाओ। पप्पू तुम स्कूल किस लिए आते हो? सर विद्या के लिए। तो कल क्यों नहीं आए? कल सर विद्या नहीं आई थी। तुम बड़े मूर्ख हो, मैं तुम्हारी उम्र में अच्छी तरह किताब पढ़ लेता था। सर आपको अच्छा मास्टर मिल गया होगा। अच्छा पप्पू अब बताओ शाहजहां कौन था? जी वह एक मजदूर था। वो कैसे? सर आपने ही तो कहा था कि शाहजहां ने कई इमारतों का निर्माण किया था। अच्छा पप्पू औरत शादीशुदा हो तो उसकी निशानी क्या है? जी सर मांग का सिंदूर। और पुरुष शादीशुदा हो तो कैसे पता चलता है? सर उसका चेहरा आपकी तरह लटका हुआ मिलेगा।